दिल्ली की पतावन का भी तो दिल्ली की सेंट्रल टीम पार्टी की कम जोड़े पार्टी में तो दिल्ली वाला क्या उनका काम होता है अरे विशाल ने ना जीता और उसने क्या जाके मैं भाजपा पे जीता है मतलब उनके पॉलिस हरा हुआ है अबे यार विभाजन कारी मत मारी जो पॉलिटिकल आचे भाजपा हरा ह कांग्रेस का हराओ कांग्रेस आगे और आम आदमी पार्टी का आप अच्छी तरह आम किसी से चला कर लेकिन विधानसभा लड़ा तो जहाँ बावन हजार कांग्रेस में लगा के वोट लाया था वहाँ पर बत्तीस हजार वोट दिया लेकिन कांग्रेस को तो कौन वोट मिला सौ मिला कांग्रेस को पच्चीस तो आम अभी को ये सब आपको 32000 अहमदाबाद में गुजरात तो में नौवा नंबर तो पे सबसे हाईएस्ट रेट लाए हो अरे भाई हाईएस्ट रेट की बात नहीं हाथ तो पे हाथ ना कांग्रेस में रहा होता तो मैं मिले होता और प्रजा की सेवा कर सकता था आज भी यहां गर्भवती गर्भवती ना पूरी प्रसंग में उपस्थित अखिल भारतीय कांग्रेस समिति ना नाम ना बोल सर भाई मुकुल वासनिक जी और श्री अमित भाई मुरबी तुषार भाई ने सो मंच पर विराजमान साथियों और तिवारी जी अपने को अपने के बेगाने चले आते हैं अपने को अपने के बेगाने चले आते हैं कांग्रेस तो पार्टी के दीवाने चले आते हैं <ग्णिक्णण> अपने को अपने के बेगाने चले आते हैं कांग्रेस पार्टी के दीवाने चले आते हैं

पर पहला नवा विचारों तो हम नंबर घुसे रहा था पर चला त्वचा भी ना कीजे परिस्थिति तो निर्माण करो हमारी पार्टी में तीव्र जी हमारे साथ साथे साक्षी जाए क्या अत्यावश्यक फंड ना तो आपको पर जो उस अत्यावश्यक विषय चालू करेगा तो फंड चालू से ही दिल दी थी आम आदमी पार्टी गुजरात पासे को पढ़ना थी इन्हा बना नेताओं दिल्ली की बात आवाज डाल रही है दिल्ली की सेंट्रल टीम पास की कब जोड़े दिल्ली में तो दिल्ली वाला क्या उनका वाला गुजरात में अने विशाल ने ना जीता वाला बताया कि ऐसा कि भाई भाजपा पे जीता है मतलब कि कांग्रेस का हरा हुआ है अबे यार विभाजन का ही मत मारी जो पॉलिटिक्स कांग्रेस ना हराओ कांग्रेस आगे और आम आदमी पार्टी में लाओ आप परसेप्शन आम आदमी पार्टी नो ऊपर दे रहे हो अरे ना कहने जा रहे हैं अंदर की बात नहीं खबर पड़ी तो उन लाइव लोगे आपने आप पार्टी में एक चरण पर रहवाज नहीं अरे उतना मार उतना इतना मार दिया आज आपने कांग्रेस पार्टी में आपने ये संस्था मार कर दिया मैंने पांचवीं स्वर्ण काम कर दिए फादर पर कांग्रेस मार का अरे जोगानुलिक मार दिखो अग्रोल बना जाए अनेक परमिट्स कौन आए हो कि पापा तो मैं रिजाइन करूं तो तू हाँ करूं ना आपकी पार्टी में तो तब तू कांग्रेस में चल चुके तो तू कांग्रेस में तो लोगों को ना दिख रहा है इसलिए आप थोड़ा पेटिंग उनके नातूल से ये एक तो उनको गलीश तो चें कि बिजो को देखा तो नहीं अरे इतना मामले અબ પાસવાડ જો આગેવા мар સાથે જોડાયા છે ટીવા પણ સમદર છે ના આવાની પાર્ટીના પ્રમુખ જે પણ мар સાથે સહયોગ એવો છે કે અમે બની સિવ કે કોંગ્રેસ છોડીને આપમાં ગયા હતા અને આજે સેફ ડેસર કે સહયોગે કામ કુદરતમાં સાથે સૌરક કરે છે એટલે કો આભાર ના પ્રકાર આ પ્રસંગ બો આભાર નથી પણ પરિચય સીટી ડિન જૂટનો માન્ય

ऐसे सुरेश सिंह डाबी जी हम लोगों ने बरसों से कांग्रेस में में था जनरल तो मुझे भी तो हुआ कि अपना घर छोड़कर के हालांकि मैं कांग्रेस में था तो 1988 में यूथ में जुड़ा उसके बाद अहमदाबाद शहर के महानगर पालिका में इलेक्शन भी लड़ा 2015 में वहां कांग्रेस की सीट में 42 वर्ष के बाद कांग्रेस की सीट लड़ा था बयालीस वर्ष के बाद विधानसभा भी लड़ा

किसी तरह से चला गया किसा की सेवा कर सकता हूँ लेकिन तो तो में तो आ गया विधानसभा तो जहाँ बावन हजार कांग्रेस लाया था वहां में बत्तीस हजार वोट विधानसभा लेकिन कांग्रेस को तो कम वोट मिला हमसे पांच हजार छह सौ मिला कांग्रेस को पच्चीस हजार वोट लाया तो आम आदमी वालों ने सर आपको 32000 अहमदाबाद में गुजरात में नौवा नंबर पे सबसे हाईएस्ट वोट लायो अरे भाई हाईएस्ट वोट की बात नहीं हाथ तो हाथ में कांग्रेस में रहा होता तो मैं मिलने होता और प्रजा की सेवा कर सकता से था यह सब देख करके मुझे पता नहीं फिर मुझे ऐसा लगा कि नहीं कांग्रेस का सिद्धांत और आम आदमी के सिद्धांत से जमीन और आसमान का तो फर्क

मैं अच्छी संगठन बनाऊंगा कि होले वाले चार महीना महानगर पालिका के इलेक्शन में जहां हमारी है वह काफी सीटें अपने अपनी सरकार बने और आम आदमी पार्टी की हकीकत में जो इन्होंने लोगों के मन में या गली-गली में जाकर के वार-वार में जाकर के जिला-जिला में जाकर के हम और सुरेश इन्दा भी आम आदमी पार्टी में से जो वे ऐसे से बातें उनको कांग्रेस में लाकर के और प्रजा के नजदीक जाकर के होने वाले